राहुल भाई आज अपने वर्कआउट का 274वां दिन। जिम में आके पहले वार्म अप किया, उसके बाद किया हैंड स्टैंड और कुछ फ्लिप करने के बाद वर्कआउट स्टार्ट किया, जिसमें आज शोल्डर में लगाई। सबसे पहले शोल्डर मिलिट्री प्रेस और शोल्डर की ऐसे ही सभी एक्सरसाइज कंप्लीट की। उसके बाद हमने एब्स का वर्कआउट स्टार्ट किया, जिसमें सबसे पहले लगाई हैंगिंग लेग रेजिस, उसके बाद लगाए सीटेड लेग रेजिस और एब्स की भी सभी एक्सरसाइज कंप्लीट करके आज का भी अपना वर्कआउट कंप्लीट किया। बाकी मिलते हैं कल अगली वीडियो में।